दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल एमके टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख सकते हैं एक वीडियोकॉन का एक सिंगल डोर फ्रिज है। इस फ्रिज में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यह फ्रिज ठंडा नहीं कर पा रहा था, इसका प्रेशर लो हो गया था और सही से लाइट जल रहा था लेकिन ठंडा नहीं कर पा रहा था। इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होता है कि इसके बारे में सबसे पहले गेट को खोलते हैं। देखिए इसमें लाइट भी एलईडी लाइट भी जल रहा है। ये थर्मोस्टेट है। जब थर्मोस्टेट की सेटिंग जब कम कर दिया जाता है तो इस स्थिति में एवोरेटर ठंडा नहीं हो पाता है और ये एवोरेटर अब पूर्णतः ठंडा हो पाया और इसका जो कंप्रेसर था यह भी चालू ठीक ढंग से ना हो रहा था। ये डोर स्विच है, जब डोर स्विच को हम दबाते हैं ये गेट से यह डोर स्विच बंद हो जाता है। ये थर्मोस्टेट ये जो रेड कलर का होता है, जो डिफॉस्ट स्विच होता है, जब एवोरेटर के अंदर जब बर्फ जम जाता है तो डिफॉस्ट स्विच के द्वारा दबाकर इस बर्फ को आसानी से पिघला दिया जाता है। पीछे की ओर हम देखते हैं कि पीछे कौन कौन से पार्ट्स लगे रहते हैं, कैसे यह काम करता है। सबसे पहले देखते हैं कि सबसे पहले इस कंप्रेसर को बंद करते हैं। देखिए इसको हम इसमें सबसे पहले हम OLP ऑरिलो को हम बदल कर इस कंप्रेसर को जब हम चालू किए तो हम देखें कि कंप्रेसर तुरंत ठीक ढंग से चालू हो गया। और इसमें ये 45 नंबर का ये कंप्रेसर है। जूम करके दिखाइए, 45 नंबर का कंप्रेसर है। इसमें जो गैस होते हैं R134A गैस डाला हुआ। अभी तक इसमें दोबारा गैस नहीं डाला हुआ क्योंकि यह कंपनी जब गैस डालता है तो ये पंचिंग कर दिया जाता है, दबाकर वेल्डिंग मार दिया जाता है। जब कोई मिस्त्री इसमें गैस डालते हैं तो इसमें NRB पिन लगा दिया जाता है। और यहाँ जो मोटे पाइप होते हैं, देख सकते हैं दो मोटे पाइप, दोनों मोटे पाइप किसी भी कंप्रेसर में 3 पाइप होते हैं। दो मोटे पाइप यह मोटे पाइप होते हैं जो सेक्शन लाइन, और जो पतले पाइप होते हैं डिस्चार्ज लाइन। डिस्चार्ज लाइन से यह गैस का संचार पूरे पाइप में, ये कंडेंसर होते हैं। कैपेसिटर अलग है, कंडेंसर जाली का होते हैं। इसमें जो देख रहे हैं ये सब पाइप होते हैं। इस पाइप के द्वारा जैसी सेक्शन लाइन डिस्चार्ज लाइन के द्वारा गैस का संचार इस कंडेंसर में जाता है। कंडेंसर से पूरे गैस घोलते हुए ये फिल्टर के पास आता है। फिल्टर में सिलिका जेल होते हैं। सिलिका जेल का काम है नमी को अवशोषित कर लेना। यहाँ से ये गैस को छानने का काम करता है। फिल्टर का काम है गैसों को छानना। ये देख सकते हैं ये 3 फीट का कैपिलरी ट्यूब होते हैं जो बहुत बड़े होते हैं। 12 फीट का ये कैपिलरी ट्यूब होते हैं, जिसे 12 फीट का आप कभी सोच नहीं सकते हैं कि 3 फीट का ही फ्रिज या 4 फीट का फ्रिज है। अब 12 फीट का कैपिलरी ट्यूब कैसे लगाया जा सकता है, इसलिए इस कैपिलरी ट्यूब को लगाने के लिए इसे स्प्रिंग की तरह मोड़ दिया जाता है। अर्थात लो प्रेशर रेफ्रिजरेंट को कैपिलरी ट्यूब के माध्यम से हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट में भेजने का काम करता है। यह जो कैपिलरी ट्यूब है इसका कनेक्शन अंदर एवोरेटर से जुड़ा हुआ रहता है। एवोरेटर में जैसे गैस का संचार होता है या फिर से गैस हमारा सेक्शन लाइन में ही कंप्रेसर में आता है। यह प्रक्रिया हमेशा जारी रहता है। जिस प्रकार आप लोग ट्यूबवेल देखे होंगे, ट्यूबवेल में एक ओर से गैस को खींचना और दूसरा ओर से गैस को फेंक देना, यही सिस्टम सिर्फ कंप्रेसर में होता है। इसमें सबसे बड़ी समस्या होता है कि कंडेंसर लीकेज होता है। लीकेज होने के कारण गैस निकाल जाते हैं। इसमें भी देख सकते हैं कि इसमें हम नया OLP लगाए हैं और रिले लगाए हैं। इसमें एक कैपेसिटर है जो 10 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है। कैपेसिटर में 2 पिन होते हैं, दोनों जो वायर होते हैं डायरेक्ट हम रिले पर सप्लाई देते हैं और रिले पर न्यूट्रल दिया जाता है। OLP पर थर्मोस्टेट से होते हुए सप्लाई OLP पर आता है, जिसके कारण सप्लाई मिलते ही हमारा कंप्रेसर चालू होता है। आप देख सकते हैं हम कंप्रेसर को चालू करके दिखाते हैं कितना तेज गति से चलता है। देख सकते हैं कि हमारा कंप्रेसर है जो चालू हो गया है। अब इसमें किसी प्रकार का दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं ये कंप्रेसर चालू हो गया। आपको आवाज़ हम सुनाते हैं, सुन सकते हैं। ये कंप्रेसर जैसे ही चालू हो गया तो ये सबसे पहले कैसे पहचानेंगे कि हमारा फ्रिज ठंडा कर रहा है कि नहीं। इसका कंडेंसर पर जब हम हाथ रखेंगे तो यह जाली पूर्व पर जितना गर्म होगा उतना ज़्यादा हमारा कंडेंसर या एवोरेटर है जो ठंडा करेगा। जब तक यह कंडेंसर गर्म नहीं होगा तब तक यह ठंडा नहीं करेगा। और यह पूर्व पे ना अब यह कंडेंसर है जो ठंडा कर रहा है, गर्म हो रहा है। और जैसे ही गर्म होगा तो अंदर वाला जो पूरे जो भाग होते हैं ये पूरे अपना ठंडा करेगा। यदि जिन बच्चों को यदि किसी प्रकार का इलेक्ट्रिक का काम सीखना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल पर आकर संपर्क करें और दिए गए नंबर पर संपर्क करके मेरे यहाँ आकर इलेक्ट्रिक का काम आसानी से आकर सीख
सीख सकते हैं। और यदि किसी प्रकार की समस्या होते हैं तो कमेंट करके बतावें और हम जरूर इसका आंसर बतावेंगे कि क्या समस्या है, इसका समाधान कैसे करेंगे। देख सकते हैं इसमें कुछ नहीं रहता है, ये सिर्फ एक कंप्रेसर मोटर होते हैं। इसी कंप्रेसर के द्वारा गैस को खींचना और सगरों फैलाना, फिर से इसी में स्टोर होते रहता है, यह प्रक्रिया जारी रहता है।